हेलो फ्रेंड्स, मैं मसूद मेहंदी रिजवी आपका दोस्त आज फिर हाजिर हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल टीएम सर्विसेज पे। फ्रेंड्स, ये एक एसी चल रहा है, इसमें एक अजीब सी साउंड आ रही है। क्या आपके एसी में भी ऐसी साउंड है? अगर है तो उसके फ़िल्टर को चेक करें, हो सकता हो फ़िल्टर गंदा हो, उसे साफ़ करके लगा दें। अगर फ़िल्टर की वजह से है तो वो साउंड चला जाएगा। और फिर भी अगर इस तरह का साउंड फ़िल्टर साफ़ करने के बाद या फ़िल्टर साफ़ होने पर भी आपको महसूस हो रहा है, ये साउंड आ रही है, तो एक बार अपने टेक्नीशियन को बुला के एसी सर्विस करा लें, ये साउंड चली जाएगी। तो फ्रेंड, इसी तरह के टिप्स और नॉलेज वीडियोस के लिए हमारे चैनल टीएम सर्विसेज को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपके एसी में भी क्या ऐसी आवाज़ आ रही है। मैं आपको उसका सॉल्यूशन दूंगा। तो सब्सक्राइब करें टीएम सर्विसेज चैनल को। बाय बाय।